हेलो दोस्तों, राम राम। हमारे नए चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज इतना तेज बारिश होत बाटे, हम जाई थे बारिश। तो दोस्तों, बहुत तेज बारिश होत बा। मैं दोस्तों देखिए कितना तेज आंधी आया है, बहुत तेज बारिश होता है। तो दोस्तों देखा जाए, बहुत तेज बारिश होत बाटे और फिर बहुत तेज आनी आवा रहा, तो फिर बहुत तेज बारिश होत बा। और चोट हो जाए, चोट लग जाए मैंग। हे मैंग, हे बाबू इधर आ। हे मैंग, इधर आओ। तो बच्चन का बहुत अच्छा लागत बा नहात। Now to the mank. Hey mank. तो दोस्तों देखा जाए, बहुत तेज बारिश हो रहा है इधर, बहुत तेज बारिश। बहुत तेज बारिश हो रही है। ए नहीं बेटा, दोस्तों बहुत तेज आंधी आएगा बाटे। तो दोस्तों देखा जाए, ये हमारे घर के बगल बहुत भारी गड्ढा बा और बहुत ज़्यादा मन जंगल हो गवा बाटे और बहुत ज़्यादा जंगल है मन। नाला में के पानी आवत बाटा बहुत तेज। इधर सब भाटा गोभी वोभी सब बोआ रहा, क्योंकि बहुत सूख गवा रहा तो पानी पाई गवा वो
पानी पाएगा बहुत सही से चले। तो इधर तो देखिए जंगल है। ये गांव के सारा पानी नाला में की ऐसी आवत है, फिर उसी गड्ढा में गिरा था सारा पानी। तो दोस्तों बहुत तेज आंधी पानी दोनों साथ में आवा बा। तो ये स्कूल है, ये सारे बच्चे यहाँ गांव के पढ़त हैं। और इधर ये जंगल, तो इधर स्कूल है। फिर दोस्तों यहाँ सब भैंसे बांधी जाती। अभी तो मौके पे चराए गए हैं। और मैं और भैया नहाती, यहाँ सब भैंसे खाती। इस भोलेनाथ के मंदिर बना बाटा है, यहाँ से लोग पूजा करत हैं। इधर ये फूल का पेड़ है, ये नींबू है। इधर एक कदम का पेड़। इधर हमारा घर है खपड़ा लाला। इधर ये घर, इधर मिर्चा भाटा सब कुछ बोआ बाटे। आज बहुत तेज पानी बारिश हो गया बाटे, सब पेड़ पौधे बहुत अच्छे से लग जाए, नहीं बहुत सूख जात रहा, पानी नहीं पड़त रहा। और दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी हुई तो लाइक से सब्सक्राइब कमेंट करना ना भूलें। थैंक्स।